दोस्तों अगर आपके पास भी वन प्लस ब्रांड के ईयरबड्स हैं और आप प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं लो साउंड की या लो वॉल्यूम की, मतलब आपके एक ईयरबड से या दूसरे ईयरबड से कम साउंड आता है, चाहे आपने अपने फोन का वॉल्यूम फुल भी कर रखा हो या कभी कभी आपको दोनों से ही कम साउंड सुनने को मिल रहा है कंपेयर टू जब आपने पहली बार नए खरीदे थे, तो आज की मैं आपको इसका पूरा सोल्यूशन मैं देने वाला हूँ। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे लेटेस्ट वीडियोस मिलते रहे। तो इसके दो सॉल्यूशन होते हैं जो आपको मैं एक एक करके बताऊंगा और आपके केस में एक ना एक सॉल्यूशन जरूर वर्क करेगा। तो सबसे पहले चीज आपको करनी क्या होती है, आप अपने ईयरबड्स को अपने फोन के साथ पेयर कर लें। जैसे आप मेरे केस में देख सकते हैं यहाँ पे शो कर रहा है वन प्लस के ईयरबड्स जो है। उसके बाद आपको करना क्या होता है, आप अपने फोन की सेटिंग्स में जाएं और वहां पे सर्च करें ऑडियो बैलेंस करके या मोनो ऑडियो सर्च करके, जो आपको मैं दिखा भी देता हूं। तो आप देखेंगे कुछ आपको इस तरीके से कोई सेटिंग दिखेगी जिसमें आपको जाना है ऑडियो बैलेंस में और आपको मेक श्योर रखना है कि आपका जो मोनो ऑडियो वाला है वो ऑफ हो। जैसे अगर ये ऑन होता मेरे केस में तो मेरे को उसको ऑफ करना है। सेकंड, आपके केस में अगर ऑडियो बैलेंस हिला हुआ है, मतलब ये इस साइड या इस साइड है, तो इसको आपको बीच में लाके बैलेंस करना है। अगर ये बैलेंस नहीं होगा तो आपके केस में भी यही हो रहा होगा कि एक साइड में कम ज्यादा साउंड आ रहा होगा। तो ये समस्या इसलिए आती है कि अगर आपके केस में ऑडियो बैलेंस हिल गया फोन में जाके तो उसको सेंटर में कर दे और मोनो ऑडियो वाले ऑप्शन को बंद कर दे। अगर इसको करने के बाद भी ईयरबड्स में कम साउंड मिल रहा है तो आपको इसका दूसरा सॉल्यूशन अब मैं बताता हूं। तो यूजुअली होता क्या है, जब हम लॉन्ग समय तक अपने ईयरबड्स को अपने ईयर्स में यूज करते हैं तो जो ईयर का वैक्स होता है वो अंदर जाके इसकी जाली में जमा होना स्टार्ट हो जाता है। उसकी वजह से होता क्या है, जाली में वैक्स जमा होने के कारण साउंड पूरा बाहर आ नहीं पाता और आपको कम साउंड सुनने को मिलता है। तो इसको आपको करना क्या होता है, आप अगर इसके ईयर टिप को हटाएंगे जो इस तरीके से, अगर आप पीछे पहले इसको बैक साइड कर ले इस तरीके से और इसको जब आप पुश करेंगे बाहर की साइड को तो ये आसानी से बाहर निकल आएगा। अब आपको करना क्या है, आपके घर में कुछ इस तरीके के जो ईयर को क्लीन करने वाली इस तरीके की स्टिक्स होती हैं, इसको हल्का सा हैंड सैनिटाइजर में हल्का सा डिप कर ले। अगर वो नहीं है तो पानी में भी हल्का सा डिप करके इस वाले एरिया को, जाली वाले को अच्छे से क्लीन करें। जब आप इसको अच्छे से क्लीन करेंगे तो यहाँ पे जो भी वैक्स वगैरह जमा होगी वो बाहर निकल जाएगी। और इसको ज्यादा पुश ना करें, अगर आपने ज्यादा पुश किया तो हो सकता है कि उसकी जो जाली है वो अंदर की तरफ दब जाए या जो वैक्स वगैरह कुछ भी डस्ट वगैरह जमी है वो अंदर चली जाए। तो इसको हल्के हाथों से अच्छे से क्लीन कर ले। सेम स्टेप दूसरे वाले ईयरबड में भी करें और क्लीन करने के बाद आपको अगेन करना क्या है, इसकी वाली साइड ले, इसको हल्का सा अंदर की तरफ पुश करें इस तरीके से और इसको बैक कर दें। तो जैसे अब ये चीज बैक करेंगे तो अगेन आपका ईयर टिप प्रॉपर फिट हो जाएगा। अगर आपके केस में दोनों ही वर्क नहीं किए हैं तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर क्वेश्चन कर सकते हैं, हम उसका जरूर रिप्लाई करेंगे। अगर आपको दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।